Hi students, morning. Now let us start a new chapter, and the name of this chapter is Two Stories About Flying. Of course, this is particular chapter has been taken from your NCERT book, that is The First Flight. And of course, shockingly, the part is also about the first flight. Now this particular story is a pretty good story, guys, because jab bhi ye story padhoge जब आप ये स्टोरी पढ़ोगे तो यू वुड एक्चुअली फॉल इन लव, नॉट नाउ बट मे बी आफ्टर अराउंड से 5 years और 10 years. आप बोलोगे सर 5 साल और 10 साल के बाद में हम वील फॉल इन लव, व्हाट इज सो ग्रेट अबाउट द स्टोरी. लाइफ में कभी कभी ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स आते हैं या बहुत सारे ऐसे टाइम्स आएंगे व्हिच वुड बी टेस्टिंग टाइम्स फॉर यू. टेस्टिंग टाइम्स मतलब नॉट द जिस दिन आपका कोई टेस्ट होगा, बट जिस दिन एक्चुअली में लाइफ एग्जामिनेशन ले रही होगी. कोई टीचर नहीं ले रहा होगा, बट लाइफ एग्जामिनेशन ले रही होगी. और उस टाइम पे आपको बहुत डर लगता है, आपको समझ में नहीं आता है कि ये स्टेप सही है या गलत है, मैं लूँ या नहीं लूँ, ये डिसीजन गलत होगा या सही होगा. बट एट द बैक ऑफ योर माइंड यू नो लेट्स डू इट, जो होगा सो होगा, देखा जाएगा. एंड एग्जैक्टली दैट इज द काइंड ऑफ थीम फॉर दिस पर्टिकुलर स्टोरी. The theme does not go exactly in the same way जैसे मैंने बताया, but हाँ you would be able to correlate with this particular part. Now let's start with the first part. So there are two stories in this chapter. Okay, the name of the chapter is of course Two Stories About Flying, because there are two stories about flying. तो पहले हम first करेंगे and then we'll be doing the second one. So first story is His First Flight. The name of the first story is His First Flight. And it is written by none other than Liam O'Flaherty or Liam O'Flaherty. Okay, now you must be resonating with this particular term known as Irish. So you know, guys, that this particular person belongs to Ireland or of at least of that particular origin. So he is an Irish novelist. मतलब इनका जो लिखने का स्टाइल है या की जो लैंग्वेज है वो ऑफकोर्स आयरिश है. So he is an Irish novelist. And मतलब इनका जो ओरिजिन है वो आयरिश है. एंड हिज ईयर ऑफ बर्थ एंड द ईयर ऑफ डिमाइज और द डेथ इज 1896 टू 1984. सो द बर्थ ईयर वाज 1896 एंड द ईयर ऑफ डेथ इज 1984. सम ऑफ द फ्यू वेरी फेमस नॉवेल्स विच वी है और ही हैज रिटन इज द स्नाइपर एंड द इन्फॉर्मर. ओके, द स्नाइपर एंड द इन्फॉर्मर. So these are, by the way, just two of the stories, though it does not relate with your chapter, but this is just for the part of general knowledge, because I'm sure that in no other way you would come to know that this is the guy who has written this. Anyway, so what is the story all about? The story is about a small bird known as seagull. Okay, so this particular seagull is a bird which resides near the sea, and it eats marine fishes. आपने देखा होगा उसके वो बीक ऐसे ऑरेंज से कलर का एक बीक होगा, एंड वो जाता है एंड देन वो फ्लाइट लेता है एंड देन पानी के अंदर से ऑफकोर्स फिशेस को लेता है एंड देन इट अगेन कम्स बैक. सो द स्टोरी इज अबाउट द फर्स्ट फ्लाइट ऑफ अ सीगल. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय द फर्स्ट फ्लाइट? सर बर्ड्स तो फ्लाइट लेते ही रहते हैं. व्हाट डू यू मीन बाय द वर्ड फर्स्ट फ्लाइट? हियर वी आर टॉकिंग अबाउट किड. ओके, एंड ही इज वेरी स्केयर्ड ऑफ फ्लाइंग. ही थिंक्स दैट ही इज incapable, he is not potent, he does not have the required guts to actually fly. While all the other brothers and sisters of his, and they are very easily able to fly, and parents bhi unko bahut zyada encourage kar rahe hain ki of course wo fly kar rahe hain, they are very happy seeing them flying. But this guy is just sitting on the ledge. What is a ledge? It's a horizontal plank kind of a thing, not actually plank, but just your ending point hota hai, wo aise ek ledge par baitha hua hai. ये पूरे टाइम जाता है वहां पर करता हुआ, एंड नाउ ही थिंक्स दैट नाउ ही विल टेक अ लीप एंड ही विल फ्लाई, बट अनफॉर्चुनेटली ही गेट्स स्केयर्ड एंड वहां तक जाता है एंड देन ही कम्स बैक अगेन एंड देन ही थिंक्स दैट नो आई डोंट थिंक दैट आई वुड बी एबल टू डू इट. जब ही नीचे देखता है एंड उसको ब्लू कलर का दैट पर्टिकुलर सी दिखाई देता है एंड ही थिंक्स दैट ही इज गोना बी डेड, क्योंकि उसके विंग्स में इतनी पावर नहीं है कि वो उड़ जाएगा. दैट्स व्हाट ही थिंक्स. तो वो खुद सेल्फ डाउट में होता है. तो रिमेंबर दिस पर्टिकुलर वर्ड नोन एज सेल्फ डाउट, एंड दिस इज गोइंग टू बी योर की वर्ड फॉर दिस एंटायर स्टोरी. सो द बर्ड इज सफरिंग फ्रॉम सेल्फ डाउट एंड ही
यू नो इज डाउटिंग हिज एबिलिटी वेदर ही कैन एक्चुअली फ्लाई और नॉट, इन स्पाइट दैट इज ही सीइंग हिज ब्रदर एंड सिस्टर्स एंड मदर एंड फादर एंड दे आर यू नो वेरी इजिली फ्लाइंग एंड होवरिंग एंड डूइंग ऑल सॉर्ट ऑफ एक्टिविटीज एंड ही इज जस्ट वरिड दैट दैट आई जस्ट डोंट वांट टू, आई एम वेरी स्केयर्ड. जो इनके ब्रदर एंड सिस्टर हैं, जैसे मैंने बताया, दे हैव ऑलरेडी लर्नड इट. फैमिली ने अब इसको धीरे धीरे इग्नोर करना चालू कर दिया. नाउ जब ये स्टोरी खत्म हो जाएगी तो आई जस्ट आस्क यू रिप्लेस योर सेल्फ विद दैट सीगल एंड आई एम श्योर दैट यू वुड बी एबल टू अंडरस्टैंड दिस फीलिंग. सो पेरेंट्स ने अब गुस्से के अंदर आना चालू कर दिया, बोला ठीक है अब हम इस पर ध्यान ही नहीं देंगे, हम आपसे बात नहीं करेंगे, हम अब आपको आपके लिए कुछ भी नहीं करेंगे, अब आपको खुद ही अपना खाना लेना है तो खुद ही जाओ सी में से फिश को निकालो एंड देन यू हैव टू कम बैक, वी डोंट नो, वी डोंट केयर. ऑफ कोर्स नाउ व्हेन द पेरेंट्स से दैट दे डोंट केयर, दैट डजंट मींस दे डोंट एक्चुअली केयर, बट दे वांट यू, दे वांट टू एनकरेज यू टू डू दैट पर्टिकुलर थिंग सो दैट आपका वो डर निकल जाए. सो एक्चुअली फैमिली स्टार्टेड इग्नोरिंग एंड विथ दिस पर्टिकुलर गाइज, विद दिस पर्टिकुलर गाय यू नो गोज इन सल्क, ही इज नाउ फीलिंग दैट व्हाट शुड आई डू, मैं क्या कर सकता हूँ. करीबन 24 घंटे बीत जाते हैं, वहीं लेज में एक छोटा सा होल होता है, ये वहीं पर ही जाकर के छुप जाता है, छुप जाता है मतलब वहीं पर जाकर सो जाता है. नाउ ही इज फीलिंग हंग्री, अब उसको भूख लग रही है बहुत जोर से. फैमिली इग्नोर्ड फाइनली, बट ऑफकोर्स जो मदर एंड फादर होते हैं वो उसके सिबलिंग्स को काफ़ी एनकरेज करते हैं बिकॉज उनकी भी फर्स्ट फ्लाइट थी, बट वो लोग तो काफ़ी अच्छे ढंग से उड़ जाते हैं. नाउ ही यू नो ही डिड नॉट हैव दिस फूड फॉर अराउंड 24 आवर्स, ही इज फीलिंग वेरी हंग्री. नाउ ही जस्ट वॉन्ट्स टू ईट समथिंग, उसको बहुत जोर से भूख लग रही है. अब ये देख रहा है, अब ये जाता है वहाँ पर एक लेज पे, एक इंसिडेंट लिखा हुआ है, ये लेज पर जाता है एंड ही स्टार्ट्स यू नो पुटिंग हिज वन लेग आउटवर्ड्स कि बस मैं नीचे गिरने वाला हूँ, अब कोई ना कोई तो पेरेंट आएगा मेरी हेल्प करने के लिए, इमोशनली यू नो कोई मुझे अटेंशन देगा, बट एक्चुअली इवन द सिबलिंग्स यू नो इग्नोर्ड हिम एंड सेम वॉज विद द केस ऑफ पेरेंट्स, दे वर नॉट लुकिंग एट देम, एक्सेप्ट मदर वॉज एक्चुअली पेइंग अटेंशन टू व्हाट दिस गाय इज डूइंग. अब इसको मालूम पड़ जाता है कि मदर मेरी तरफ में ध्यान दे रही है, सो आई एम गेटिंग अटेंशन फ्रॉम माय मदर एंड देन ही यू नो कीप्स ऑन यू नो मेकिंग स्क्रीम्स एंड साउंड्स एंड प्लीज आप मुझे खाना ला करके दो. एंड देन ही सीज दैट मदर के पास में एक फिश है, और जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि एक्चुअली में जब भी कभी ये जो नाइट्स होते हैं इनको शार्पन करने के लिए कुछ वो गाइज होते हैं जिनके पास में एक रोलिंग सा एक कटर टाइप का होता है और वो लोग उस पर से इसको जो उसका जो ब्लंट एजेस होते हैं उसको शार्प करते हैं, बट इन लोगों के पास में तो ऐसी कोई मशीन है नहीं, तो व्हाट डू? दे कीप ऑन रबिंग देयर बीक ऑन द ग्राउंड टू मेक श्योर दैट दैट बिकम्स शार्प एंड नॉट ब्लंट. नाउ ही इज सीइंग दैट हिज मदर इज लुकिंग एंड ही इज ऑल्सो सीइंग दैट मदर हैज गॉट द स्मॉल फिश एंड मदर इज ट्राइंग टू टीयर अपार्ट. अब मदर कैसे टीयर कर रही है, वो जमीन पर उसको रख रही है अपनी चोट से ऐसे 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 करके वो उस पूरी की पूरी फिश को अलग अलग करने की कोशिश कर रही है टू यू नो टू मेक इट ईट, आई मीन ईटेबल. नाउ ही इज नाउ यू नो क्राइंग फॉर ऑल द पार्ट फॉर ऑल द अटेंशन, ही वॉन्ट्स दैट एवरीबडी शुड लुक एट हिम, कोई खाना ला करके दे दो, नो बडी इज पेइंग अटेंशन. फाइनली मदर वहां से उड़ती है विद दैट स्मॉल पीसेज ऑफ फिश और इसकी तरफ में आना चालू करती है. एंड दिस यू नो यंग सीगल बिकम सो हैप्पी, इसको लगता है फाइनली मेरी मदर आ रही है मेरे लिए खाना ले करके, एंड छोटे छोटे अपने वो पंखों से जा करके वो लेज के एकदम एंड पर चले जाता है एंड ही सेज अब तो खाना आएगा मैं भी खाऊंगा. एंड ही वॉज एक्चुअली प्रीवियस इन दिस ही वॉज रिमेंबरिंग द टाइम जब उसकी मम्मी उसको खाना ला के देती हैं एंड ही यूज टू टीयर द फिश अपार्ट, बट नाउ क्योंकि फैमिली ने इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया है सो इज नाउ वेटिंग फॉर इज मॉम टू एक्चुअली स्टिल यू नो स्पून फीड हिम. ओके मदर भी मदर है, एज आई टोल्ड यू दैट मदर्स आर द बेस्ट मैनेजर्स इन द वर्ल्ड. सो मदर आती हैं वहाँ तक आती हैं उसके एकदम पास तक आती हैं, बट ऑफकोर्स यू नो शी डज नॉट गिव द फिश टू हिम एंड व्हाट शी डज शी डू, उसके एकदम पास में आकर के एंड देन शी टेक्स अ बैक टर्न एंड शी गोज इन द ऑपोजिट डायरेक्शन एंड नाउ दिस सीगल बिकम्स डैम एंग्री, ही इज जस्ट सिंपली मैड, ही इज जस्ट लाइक मेरे को भूख लग रही है और अब तो फिश देख लिया, नाउ आई जस्ट वॉन्ट दिस फिश. And this guy, without even thinking twice, he takes a leap. पहले वो एक आंख बंद करता है, फिर अपनी दूसरी आंख बंद करता है, and he takes a leap.
नाउ जब वो नीचे की तरफ में जाता है, जब वो एक आंख उसकी बंद होती है, वो दूसरी आंख भी बंद कर लेता है, लगता है अब तो मैं गया काम से, आज तो मैं गया। बट देन ऑल ऑफ अ सडन ही रियलाइजेस दैट उसके जो फेदर्स हैं वो अपने आप ओपन हो जाते हैं एंड गश ऑफ एयर एक्चुअली यू नो फ्लू अंडरनेथ हिज फेदर्स एंड उसका जो ब्रेस्ट होता है उस पर हवा लग रही है एंड ये अब ये धीरे धीरे उड़ना चालू करते हैं। थोड़ी देर में उसको वो एक मिनट तक के लिए करीबन डर लगता है कि अब तो मैं गया बट ऑल ऑफ अ सडन एज सून एज द फेदर गेट्स ओपन एंड ही देन स्टार्ट्स फ्लाइंग एंड ही बिकम्स सो हैप्पी दैट फाइनली आई एम एबल टू फ्लाई एंड देयर वाज नथिंग टू गेट यू नो स्केयर्ड अबाउट। अब जैसे कोई एकदम नया नया कोई छोटा बच्चा कोई चीज सीखता है, अब ये नीचे की तरफ में जा रहा है, पानी के अंदर में मस्ती कर रहा है एंड देन ऊपर आ रहा है एंड देन ही इज फ्लाइंग ऑल ओवर एंड सीइंग दिस द पेरेंट्स एक्चुअली गॉट वेरी हैप्पी and they encouraged him and you know started willing in what in circles even the siblings also joined in and everybody is happy that now our every family member knows how to fly. So he takes a leap as mother approaches but stops and goes in the other direction that I've already told you. He falls down, I mean he is of course falling down, he's getting scared. 2 minute ke liye sab kuch usko koi awaaz nahi aati hai, sunna sab band ho jata hai, but still as soon as that feather you know gets opened and apne aap wo fly karne lagta hai and this was a really proud moment for him as well as for his family that one of the kid now you know is again joining the family legacy of flying and then he will be eating you know fishes and everything. Now what is so unique about the story? The uniqueness about the story is if you actually change this character of seagull and put yourself in, think about it, what is going to happen. आप एक बार सीगल को निकाल दो और आप अपनी को उस जगह पर डाल दो, डोंट यू थिंक काफी सारे इंसिडेंसेस काफी सिमिलर लग रहे हैं। कभी कभी साइकिल चलाने के पहले बहुत डर लगता है, यदि आपको स्विमिंग आती होगी तो यदि आप स्विमिंग आपने कैसे सीखी थी आपको डर लगता है, सो यू गेट प्रिटी स्केयर्ड व्हाइल डूइंग ईच एंड एवरीथिंग। कभी कभी कोई नया क्वेश्चन कर रहे हैं समझ में नहीं आ रहा, ओ अब ये क्वेश्चन कैसे होगा, डर लग रहा है, बट दैट इज द मोमेंट। आपको बस वो डर वो एक मिनट लगेगा, वंस यू स्टार्ट डूइंग दैट, वंस यू गेट इंडल्ज विद दैट एक्टिविटी यू विल फील फाइन। स्विमिंग के अंदर भी सेम पार्ट होता है दैट समटाइम्स यू नो दैट कोच या जो ट्रेनर होता है वो आपको बोलता है अरे नीचे जंप करो, ये करो वो करो, आपको लगता है नहीं नहीं यदि मैंने कहीं ट्यूब नहीं लिया तो आई विल गेट यू नो सकन डाउन, बट एक्चुअली नहीं होता ऐसा। थोड़ी देर मुंह में पानी जाएगा, आप थोड़ा सा वोमिट करोगे एंड बाहर आओगे एंड यू गेट स्केयर्ड अब क्या होगा बट नथिंग इट ऑल हैपेंस एंड एट द एंड यू लर्न व्हाट, यू लर्न स्विमिंग इन द सेम वे, यू लर्न साइकिलिंग इन द सेम वे, यू लर्न यू नो स्केट्स इन द सेम वे, यू लर्न ईच एंड एवरीथिंग। सो हर चीज जो भी आप नहीं करते हो उसको करने के पहले थोड़ा सा भी डर लग रहा है दैट मीन्स इट्स अ गुड लक साइन, मतलब सारा काम अच्छा ही होगा। Don't think that all those adrenal junkies जो ये बड़े बड़े you know काम कर लेते हैं इनको डर नहीं लगता, डर सबको लगता है, बट देन राइट डर के आगे क्या है, जीत है। एग्जैक्टली नाउ सो दिस इज द स्टोरी ऑल अबाउट। सो रिमेंबर फर्स्ट ऑफ ऑल वॉट आर द बेसिक क्वेश्चन विच कैन कम इन द एग्जाम, ऑफ कोर्स दैट हु वाज द ऑथर ऑफ दिस स्टोरी नोन एज द फर्स्ट फ्लाइट, सो इट वॉज लियम ओ फ्लाहर्टी। He was an Irish novelist from 1896 to 1984 was the birth of year and the year of death. He has written certain you know additional novels and one of the famous name is The Sniper and The Informer. What is the summary all about? We have already discussed. Now what do you learn from this you know this story? That you don't need to feel scared. Of course feeling scared is a completely okay thing, but you don't need, I mean that should not be a moment which should actually not allow you to do that particular thing. You should just go with it. आप जब जाओगे तो धीरे धीरे आपको लगेगा कि मैं तो बिना मतलब ही डरा था, it was just fun. And that's what this particular seagull even on his flight now understands that in three things, how fool was I was just simply getting scared, there was no point getting scared. And this was the story of the first flight. Okay. Because this is the story about the first flight of home, of the seagull. Let's now move back to another story. The second story on the two stories about flying. And the name of this story is Black Aeroplane. It is being written by Frederick Forsyth. Okay, so this guy Frederick Forsyth is a British novel writer.
And of course, this guy is pretty famous for its writing and story writing for n number of different movies. आप यदि देखोगे इनका गूगल के ऊपर में या विकिपीडिया पे, यू आर गोइंग टू सी ही हैज रिटन अ यू नो एन नंबर ऑफ मूवीज एंड ही हैज डन एन नंबर ऑफ यू नो स्टोरी राइटिंग ऑन दोस मूवीज. इट इज आल्सो बीइंग सेड दैट दिस पर्टिकुलर गाय फ्रेडरिक फोरसाइथ वाज आल्सो अ स्पाई. दैट्स नाइस. सो ही व्हिच काइंड ऑफ जेनरे ही राइट्स? ऑफ कोर्स ही राइट्स थ्रिलर. ओके, थ्रिलर वाले जो नॉवेल्स होते हैं जो थ्रिल क्रिएट करते हैं दोस. नाउ what is the story all about? The story is about a pilot who wants to fly, or who is flying from France to England. Okay, and he is flying a plane jiska naam hai Old Dakota and the number is DS088 or DS088. Now he's flying from France to England and he's just, you know, feeling very nostalgic. He is now remembering the good old times. He is now remembering that I want to have अ प्योर इंग्लिश ब्रेकफास्ट ओवर देयर. तो उसका मन कर रहा है कि बस मैं जाऊं और वहां पर जाकर के एक अच्छा सा एक हैवी ब्रेकफास्ट खाऊं. कहां? इंग्लैंड जाकर के. सो ही जस्ट वॉन्ट्स टू हैव दैट ब्रेकफास्ट एंड दैट इज वॉट इज ड्राइविंग हिम टू यू नो गो ऑल द वे फ्रॉम फ्रांस टू इंग्लैंड. नाउ दैट डज नॉट मीन्स कि वो केवल ब्रेकफास्ट खाने के लिए जा रहा है. ऑफकोर्स ही मस्ट, ही इज कैरिंग अ प्लेन सो ही मस्ट बी डूइंग सम वर्क. नाउ As soon as now he is flying, now आपको जैसे मैंने बताया था जब मैंने मैथ्स में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री करवाया था, दैट प्लेन के साथ में, एरोप्लेन के साथ में सबसे एक डिफिकल्ट मोमेंट एक ही होता है कि आप नीचे कुछ दिखेगा नहीं आपको, बिकॉज यू आर वे अबव द क्लाउड्स सो यू कैनॉट सी एनीथिंग एट ऑल. देर इज नो ट्रैफिक, देर इज नो हॉर्न, देर इज नो साइरन, सो होम आर यू गोइंग टू आस्क डायरेक्शंस. एंड फॉर दैट देर इज अ वॉट, द एरोप्लेन यू नो ट्रैफिक कंट्रोलर और द कंट्रोल टावर होते हैं एंड वहां पे आप रेडियो करते हो. ओके ओके, कैन यू प्लीज टेल मी आई एम कॉलिंग फ्रॉम डकोटा 088, कैन यू प्लीज टेल मी वेयर शुड आई गो, व्हाट शुड बी माय पोजीशन, एंड दे विल टेल यू सम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज. ओके, 12 डिग्री ईस्ट ऑफ दिस, 12 डिग्री नॉर्थ ऑफ यू नो दिस एंड सो ऑन एंड सो फॉर्थ, एंड देन यू आर गोइंग टू मैन्यूवर योर प्लेन. मैन्यूवर मतलब आप मूव करोगे अपने प्लेन को. सो on Paris, or you know, when he must be nearing Paris, and he calls the control tower and he asks for the part of directions, as in, okay, is my flight on the right trajectory, are the coordinates right, coordinates right, okay, and they ask them to turn 12 degree west, and control tower bolte rehte, okay, aap sahi ja rahe ho, bas thoda sa 12 degree west le lo. So they ask him to take 12 degree west. This is okay, no problem. ऑफकोर्स उसकी जो फ्यूल सप्लाई है वो भी काफ़ी कम है, बट नॉट दैट यू नो वेरी सिवियर इमरजेंसी वाली कंडीशन नहीं है, बट ऑफकोर्स फ्यूल कम है. सो नाउ द लास्ट फ्यूल टैंक इज ऑलरेडी यू नो गोइंग ऑन, चल रहा है. ऑल ऑफ अ सडन ही सीज ही हैज गॉट अ ह्यूज ब्लैक क्लाउड एंड इट इज यू नो रिप्रेजेंटिंग अ वेरी स्टॉर्मी वेदर ओवर देयर. एंड नाउ एज सून एज ही सीज ब्लैक क्लाउड, तो नॉर्मली ये जो पायलट्स होते हैं क्या करेंगे, ये उसको बच करने के लिए, उसे बचने के लिए, और दे आर गोइंग टू डू इज दे कैन यू नो बाईपास दिस पर्टिकुलर थिंग और कैन गो अबव इट और कैन गो बिलो इट. बट द इश्यू इज दैट दिस पर्टिकुलर गाय कैन नॉट गो ओवर इट बिकॉज ही डजंट हैव दैट काइंड ऑफ फ्यूल. बिकॉज जब आप ऊपर जाते हो और ग्रेविटी नीचे पुल कर रही होती है, सो यू रिक्वायर मोर अमाउंट ऑफ फ्यूल टू क्लाइंब अप, एंड ही वॉन्ट्स टू सेव फ्यूल. ही कैन नॉट गो लाइक दिस ऑल्सो. So what he says is, okay, so I think I should turn back, and that's what he's thinking. He thinks that he should now turn back and go to the original place. वापस से वहीं चला जाए, and then let us see that what happens. But then all of a sudden he feels that no, this he just wants to have this breakfast and he shouldn't go. And he says, I am going right in the storm. बोलता है मैं तो storm के बीच पर जाऊँगा. देखते हैं जो होगा सो होगा. And he goes actually in the storm. And that moment when he goes in the storm is, you know, described as a pretty scary moment because he sees everything is completely black. Now when he sees everything is completely black, he cannot see a thing. अब इसको डर लग रहा है because plane भी, you know, vibrate कर रहा है, because thundering है, air चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा pressure होता है. And now he's unable to understand as in what to do. And he is getting scared, he is getting really tensed because he even doesn't have the necessary amount of fuel supply. All of a sudden, he sees another plane in that black cloud is also, you know, passing near to him. And as soon as a particular guy passes near him, he waves, hi. Of course, he won't be able to hear, but he waves.
And this guy thinks that finally this particular plane is over there only to help me out. So he thinks कि ये जो plane जो बगल से जा रहा है, ये plane इसकी help करने के लिए आया हुआ है. And फिर उसमें एक statement लिखा हुआ है, and then I just tailed him मतलब फिर मैंने उसके tail को follow करना start किया blindly, just like a obedient boy, जैसे obedience है, okay? So he starts following that. जब ये पूरा का पूरा एपिसोड हो रहा था, उसके पहले आप ही के बुक के अंदर लिखा हुआ है दैट व्हेन ही ट्राइज, जब ये स्टॉर्म में जाता है, अनफॉर्चुनेटली एवरीथिंग बिकम्स ब्लैक एंड द कंपास, व्हाट इज अ कंपास, अ कंपास इज अ मैग्नेटिक डिवाइस व्हिच इज यूज्ड टू गेज डायरेक्शंस एदर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ. सो द कंपास इज एक्चुअली नॉट वर्किंग, इट्स जस्ट यू नो मूविंग लाइक दिस, एंड ही इज अनएबल टू अंडरस्टैंड नाउ व्हाट इज दिस. Then he also tries to radio as an I'm from old Dakota DS-088, can you please hear, can you hear me? And those guys are simply not responding. And that means that radio is dead. The link nahi ban pa rahi hai, nahi aa rahe signals. He tries and sees the instrument cluster, but instrument cluster is all turned black. So he just can't understand as in what to do. And that's when he sees another plane passing just near him. As soon as he sees that particular plane passing near him, he gets that confidence and he finally tails him. वो इसके पीछे पीछे जाना चालू करता है. That guy goes up and down and finally does what? And finally, just goes where? And finally, he just makes this particular pilot come out of it. Out of what? Out of the storm. जैसे ये स्टॉर्म के बाहर आता है, ही सिंक्स ही अब तो फ्यूल बहुत कम है, एंड ऑल ऑफ अ सडन इसको दो पैरेलल लाइंस दिखाई देते हैं, एंड दोस पैरेलल टू लाइंस आर नथिंग एल्स बट आर व्हाट, बट आर द रनवे स्ट्रिप्स. देखिए जो रनवे स्ट्रिप्स होते हैं, जैसे इसको रनवे दिखता है, रनवे इज दैट पर्टिकुलर प्लेस, इज अ लॉन्ग पैरेलल रोड जहां पर प्लेन को लैंड कराता है. एज सून एज ही सीज द रनवे स्ट्रिप्स, ही फील्स थैंक गॉड आई एम फाइनली सेफ. He now finally lands the plane safely, you know, parks it in the hangar. What is a hangar? Hangar is the place where the airplanes are being parked. So he parks his plane and now he rushes back to the transmission control tower or to that particular person who can actually tell him ki wo banda kaun tha jisne iski help kari, because he wanted to actually say hi or thank you. Jab ye upar ki taraf mein dekhta hai to isko wo banda kahin plane koi nazar hi nahi aata. इवन उसने लैंड भी नहीं किया था, तो ही कुडंट अंडरस्टैंड कि आखिर वो गया कहाँ, मतलब कहीं ना कहीं तो होगा ना. तो ये जाता है उस एक लेडी के पास में जो कि रिसेप्शन पे दिखाई हुई है, ऑफिस में दिखाई हुई है, और ये उससे पूछता है कि यू प्लीज गिव मी द नेम ऑफ द जेंटलमैन हु एक्चुअली यू नो आई मीन हु जस्ट गाइडेड मी आउट थ्रू दैट पर्टिकुलर ब्लैक स्टॉर्म. एंड दैट फीमेल जस्ट लुक वियर्डली एंड देन अ सरप्राइज एंड सेड एक्सक्यूज मी आई मीन There was no plane over there. ऐसे storm में कौन plane उड़ाएगा? आप ही का plane आया है, और कोई नहीं है. He gets shocked. He says, see it again. And she says, what should I see it again? There was no plane on radar. कोई plane था ही नहीं. तो आप कौन से plane की बात कर रहे हो? And now the story gets over. So now अभी क्योंकि एक open ending है, तो you don't know that actually who was over there. ना अभी यदि अपन लोग सोच रहे होंगे तो हम लोग मे बी वो भगवान ने प्लेन भेजा होगा, कोई साइकोलॉजिस्ट होगा तो वो बोलेगा मे बी ही वॉज हेलुसिनेटिंग, उसको चक्कर आ रहे होंगे, उसको खुद ही वाली एक इमेज दिखाई दे रही होगी कि कोई उसकी हेल्प कर रहा है. मे बी इट कैन बी एन एलियन, मे बी. सो इट कैन बी यू नो दिस स्टोरी हैज गॉट अ ओपन एंडिंग, इट कैन टेक एन नंबर ऑफ डिफरेंट फॉर्म्स जो आपका मन करे आप बना सकते हो. सो दिस इज ऑल अबाउट द स्टोरी of what? The black aeroplane. So remember once again the name of the author, his origin. He was of course a British novelist. He writes which kind of genre? That is, he writes thriller. This particular guy writes short stories. Okay, इसने बहुत सारे movies को भी story writing करा हुआ है. And then this particular summary of this. So that's all from my side, guys. Enjoy. See ya. Chill. Relax. And keep smiling, guys. Tomorrow a new chapter in English and then we are going to move further. Okay guys, thank you once again. Bye.